बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको लेक्चर देंगे फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस के बारे में। पिछला जो लेक्चर था वो हमारा पास्ट कंटिन्यूस टेंस के बारे में था। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, लेट्स गो टू स्टार्ट फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस। सो हियर फर्स्ट ऑफ ऑल हियर वी हैव डेफिनेशन। फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस इज़ यूज टू एक्सप्रेस इन अनगोइंग और कंटिन्यूएशन विच विल अकर एट सम टाइम इन द फ्यूचर। It expresses future actions having an ongoing nature that is expected to start in future and continue for a period of time in future. This tense is also called future progressive tense. अच्छा जी, जो लास्ट में आपको कहा this tense is also called a future progressive tense, ये आपने याद रखना है कि इस टेंस को हम future progressive tense भी कहते हैं। इसके अलावा जो definition है उस मैं आपको shortly बताता हूँ उसके बारे में। Future continuous tense, आप अगर नाम पे focus करें, so the tense which is continue in future, that is called future continuous tense, right? वो ज़माना जो मुस्तकबिल में कुछ वक्त के लिए जारी हो उससे हम future continuous tense कहते हैं। That's it, ये definition सिर्फ आपने याद रखनी है। A tense which is continue in future for some time, that is called future continuous tense. Example आपके सामने है, he will be coming here, they will be celebrating a party, you will be going to Karachi next month, I will be watching movie next week. किसी भी एग्जांपल पे आप फोकस करें, फॉर एग्जांपल वी हैव लास्ट एग्जांपल, आई विल बी वॉचिंग मूवी नेक्स्ट वीक, इट मीन दैट दिस एक्शन इज हैपनिंग एन नेक्स्ट वीक बट इट विल कंटिन्यू फॉर सम टाइम। फॉर एग्जांपल इफ आई स्टार्ट वॉचिंग मूवी नेक्स्ट वीक सो आई विल वॉच इट, द एक्शन विल बी कंटिन्यू। सो दिस एग्जांपल हियर वी हैव, आई विल बी वॉचिंग मूवी नेक्स्ट वीक, इट मीन दैट दिस एक्शन विल बी कंटिन्यू फॉर सम टाइम नेक्स्ट वीक, राइट। Now we will go to talk about positive or affirmative sentences of future continuous tense. So first of all, let's have a structure: subject plus auxiliary verb, which is will be, plus present participle, which is verb plus ing plus object, right? यहाँ पर हम सबसे पहले subject लगाएंगे, उसके बाद auxiliary verb लगाएंगे। Auxiliary verb कौन से है? Will be। उसके बाद हमने present participle लगाना है। अच्छा जी, If someone asks you what is present participle, so your answer will be verb plus ing is called present participle plus object. Here we have some more structure: he, she, it, singular name, and I, we, you, they, and plural names. With all subjects, we will just put will be, right? Why I just made this structure? Because lots of people, they are asking about shall be. So as I have explained in previous lecture that shall be can be used, hum shall be istemal kar sakte hain agar hum will be ki jagah shall be lagaye, so according to grammar it's not wrong, it's right, but most of people now they are not using shall be, and the shall be the people who were speaking British language, so they were using shall be, but now they do not also use shall be. So British jo log British English bolte hain wo bhi aajkal शेल भी नहीं इस्तेमाल करते, इस्तेमाल कर सकते हैं बट नहीं करते। सो जस्ट फोकस ऑन दिस दैट विद ऑल सब्जेक्ट वी विल जस्ट यूज ऑक्सिलरी वर्ब विल बी। हियर वी हैव सम एग्जांपल्स, ही विल बी प्लानिंग अबाउट हिज स्टडी, आई विल बी वेटिंग फॉर यू, एंड दे विल बी लिसनिंग म्यूजिक। सो हियर फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव सब्जेक्ट दे, सो वी यूज ऑक्सिलरी वर्ब विल बी, एंड देन वी हैव present participle which is listen, and we added ing. As I said, verb plus ing is called present participle, and plus we have what? Object. Same the first example, he will be planning about his study, subject plus will be plus present participle and plus object. Once again I am telling you, हमेशा आपने स्ट्रक्चर पे फोकस करना है। अगर आपको किसी भी टेंस का स्ट्रक्चर याद है तो आप सेंटेंसेस बना सकते हैं। तो स्ट्रक्चर इस पॉजिटिव स्ट्रक्चर ये है कि आपने सब्जेक्ट प्लस विल बी प्लस वर्ब आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट, ये आपने बस याद रखना है। इसके अलावा आप सेंटेंसेस फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस में बना सकते हैं। ओके, नाउ वी विल जस्ट फोकस ऑन नेगेटिव सेंटेंसेस। सो लेट्स गो टू हैव नेगेटिव सेंटेंसेस। So here structure: subject plus auxiliary verb will not be, right? Plus present participle verb ing plus object. अच्छा जी, आपने ये करना है negative sentences में। For example आपके साथ कोई भी positive sentence है, उसमें अगर आप focus करें, आप लगा रहे हैं will be, तो आपने सिर्फ will be के दरमियान not लगाना है।
आपका सेंटेंस पॉजिटिव से नेगेटिव में ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। क्या करना है आपने, फॉर एग्जांपल एक सेंटेंस है पॉजिटिव अफर्मेटिव सेंटेंस, आई विल बी गोइंग टू स्कूल, राइट। अब मैंने इसको नेगेटिव में लेके जाना है तो क्या करना है, मैंने सिर्फ विल और बी के दरमियान मैंने नॉट लगाना है, आई विल नॉट बी गोइंग टू स्कूल, राइट। पूरा सेंटेंस सेम होगा, राइट। जस्ट व्हाट यू विल चेंज, यू विल पुट नॉट बिटवीन विल एंड बी, राइट। सिर्फ नॉट आपने पुट करना है विल और बी के दरमियान, बाकी सेम सेंटेंस है। फॉर एग्जाम्पल ही विल बी कमिंग माई होम, सो आई वॉन्ट टू चेंज दिस वन इन नेगेटिव, ही विल नॉट बी कमिंग माई होम। So here we have some examples. He will not be washing his clothes. I will not be enjoying without you. And they will not be helping us. For example, example number 2. I will not be enjoying without you. This is a negative sentence. If it is positive, so how it will be? We will just remove not. I will be enjoying without you. Did you get? So now we will go to interrogative sentences. In interrogative sentences, in structure, first you will put will plus subject plus be plus present participle plus object plus question mark. मैंने ऑलरेडी आपको यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, ही शी एट सिंगुलर आई वे यू दी तमाम सब्जेक्ट के साथ विल प्लस सब्जेक्ट प्लस बी। हाउ, फॉर एग्जाम्पल हियर वी हैव एग्जाम्पल, विल फर्स्ट ऑफ ऑल विल, राइट, देन सब्जेक्ट यू एंड देन बी, राइट, एंड देन प्रेजेंट पार्टिसिपल हेल्पिंग एंड देन वाट ऑब्जेक्ट। So here we have example, will you be helping people, right? What we have put it here, will plus subject plus be. क्या करने आपने interrogative sentences में, अगर आपने किसी सवाल पूछना है तो सबसे पहले आपने will लाना है sentence के start में, right? Will के बाद आपने subject लगाना है, subject के बाद आपने be के बाद आपने verb ing plus object plus question mark, राइट। आप कोई भी सेंटेंस बना सकते हैं अगर आपको ये स्ट्रक्चर याद हो गया, वेल प्लस सब्जेक्ट प्लस बी प्लस वर्ब आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन मार्क। फॉर एग्जांपल मैं एक सेंटेंस आपको बनाता हूँ इसकी, वेल दे बी कुकिंग द मील, वेल दे बी कुकिंग द मील, राइट। वेल प्लस सब्जेक्ट प्लस बी प्लस वर्ब आईएनजी प्लस सब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन मार्क, ये आपने करना है, राइट। सो वंस अगेन एट लास्ट आई एम टेलिंग यू, इफ यू वांट टू लर्न टेंसेस यू मस्ट लर्न स्ट्रक्चर। अगर आपने टेंसेस याद रखनी है तो आपने जितने भी सेंटेंसेस है पॉजिटिव नेगेटिव इंट्रागेटिव, आपने इसके क्या याद रखने हैं, स्ट्रक्चर। यू मस्ट फोकस ऑन स्ट्रक्चर, इफ यू लर्न स्ट्रक्चर ऑफ सेंटेंसेज सो यू कैन मेक ऑल सेंटेंसेज। देयर वॉज इंट्रागेटिव एंड द लास्ट वंस अगेन हियर वी हैव काइंडली विजिट अस ऑन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जो है नीचे आपको ऑलरेडी मेंशन की हुई है, फेसबुक /ZECA2019 एंड देन वी हैव यूट्यूब चैनल जेंगेज इंग्लिश एंड कंप्यूटर एकेडमी एंड देन वी हैव व्हाट्सअप। ऑलवेज आई एम टेलिंग यू दैट वी हैव व्हाट्सअप ग्रुप अराउंड 150 और मोर देन 150 पीपल आर देयर, दे आर शेयरिंग विद ईच अदर, दे आर आस्किंग क्वेश्चन फ्रॉम ईच अदर। सो काइंडली गो एंड ज्वाइन दैट ग्रुप एज वेल एज द नंबर इज on screen 0335-665-0008. This is WhatsApp number and also visit our Facebook page and don't forget to visit YouTube channel, subscribe it and just click on the bell icon that you should receive new information. Thank you so much.